तो मैं आगे की तरफ जा रहा था और फिर मैंने एकदम से देखा कि इस नहर में थोड़ा सा जो पानी है वो छिछला है और यहाँ पे कुछ लैपविंग और ब्लैक विंग स्टील बैठी हुई हैं। तो मैंने सोचा इनकी कुछ फ़ोटो क्लिक करता हूँ, आप लोगों को दिखाता हूँ। तो आप लोग वीडियो में बने रहो, नीचे जाके मैं आपको दिखाता हूँ क्या कुछ शॉट्स मिले हैं। तो कैमरा मैंने अभी यहाँ पे ऐसे लगा दिया है। आज मैं ट्राईपोड नहीं लेके आया था, उसका रीज़न क्या था, आज मैं ऐसे ही देखने निकला था इस पटड़ी पे। तो इस पूरी नहर में ना काम चला हुआ है और आगे ना स्टिल्ट बैठी हुई हैं यहाँ पे। इस साइड में कुछ पिजन है, रॉक पिजन, और ये रॉक पिजन भी, मौसम थोड़ा सा गर्म है तो ये नहाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जो पटड़ी है यहाँ पे आप मशीन देख सकते हो, जगह जगह पे जैसे ये पटड़ियाँ टूट जाती हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे ये पोर्शन है तो ये दिल्ली कैनाल नहर है, आगे आप देख सकते हो। तो मैंने सोचा कि यहाँ पे जो स्टिल्ट बैठी है ना, इनकी कुछ फ़ोटोज़ क्लिक करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो आज बिना ट्राईपोड के काम ठीक चल रहा है। आप वीडियो में बने रहो, काफ़ी अच्छे शॉट्स मिल रहे हैं तो वो आपको सारे दिखेंगे।
ये दिल्ली कैनाल है। इसका पानी देख सकते हो काफ़ी सूखा हुआ है, पर ये थोड़ा सा छिछला पानी यहाँ पे बचा हुआ है। और इसमें कुछ स्टिल्ट दिख सकती हैं, कुछ लैपविंग दिख सकती हैं, कुछ वैगटेल हैं, वो हैं। तो मैंने सोचा, मैं आगे इधर की तरफ जा रहा था आगे, तो मैंने सोचा कि एक बार इनकी कुछ क्लिप रिकॉर्ड करता हूँ, फ़ोटो खींचता हूँ, आप लोगों को साथ में दिखाता हूँ। कुछ ऐसा है यहाँ पे। अभी काम क्यों चला हुआ है मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे ये नहर की जो पटड़ी है वो कच्ची है और ये टूटी हुई है यहाँ से। हालांकि ये पहले पक्की ही थी, बट धीरे धीरे ये टूट जाती है, तो इसकी वजह से जो पानी है वो आसपास के एरिया में जाने की थोड़ा सा उसका ख़तरा बना रहता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जो ये वीडियो है वो अच्छी लगी हो। अगर आपका कोई सवाल है या सुझाव है तो वो ज़रूर लिखें। प्लीज़ सब्सक्राइब फॉर मोर रिलेटेड फ़ोटोग्राफी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।